तोती पर भी रहने का कोई ठिकाना नहीं था। इसलिए टुनटुनी चिड़िया और हरी तोती दोनों मिलकर उस मिट्टी के घर में रहने लगती हैं। हरी तोती और टुनटुनी चिड़िया मिलकर जंगल से फल और सब्जियां तोड़कर उनसे गुजारा करती थी। उधर जब टुन्नू चिड़ा वापस आया, उसने टुनटुनी चिड़िया को बहुत ढूंढा, पर टुनटुनी चिड़िया कहीं नहीं मिली। टुनटुनी का कुछ पता चला या नहीं? मेरी बच्ची कहाँ चली गई भगवान? अरे आजकल जंगल में जानवर आते हैं और छोटे बच्चों को उठाकर ले जाते हैं।